शंकर महादेव। आइए देखते हैं वीडियो। तो देव की चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। खूब खुश रहिए, मस्त रहिए, प्रसन्न रहिए। कुछ मन में कहना चाहते हैं। हमारे डीएनए में अकेले हम स्वयं हैं। अच्छा चंदौली जिले से हमारा है। अच्छा बेटा, खुश रहो। एक बार आंखें बंद करो पहले। प्राण शुद्धि। तोड़ दिए सारे गण प्राण प्रकट ले जाके प्रकट। तीन बार बोलो बेटा ओम नमः शिवाय। आंख खोल के अपना बंधन खींचो 3 बार। आप कोई कष्ट तो नहीं शेष है आपको, शारीरिक कोई मानसिक? में कष्ट थोड़ा सा हमारे जुकाम सर्दी खांसी आ रहे थे जब दरबार में, उसी टाइम बहुत ज्यादा परेशान थे। जुकाम थोड़ा है, खांसी है अभी। इसके बाद फिर याददाश्त की थोड़ा प्रॉब्लम है हमें। और जुकाम नाखून खांसी मेरा तो जो है होना चाहिए, नहीं होगा तो मर जाएगा आदमी जल्दी। ये एक्यूट डिजीज है। खांसी है, जुकाम है, बुखार है ना? जी। ये अगर नहीं होगा तो फिर तो आदमी मर जाएगा। ये एक्यूट डिजीज आते हैं, नहीं तो इसको बोलते हैं। और ये और शरीर के जो गंदगी होती है उसको बाहर निकालने में मदद करते हैं, है ना? जी गुरु जी। हाँ। अब मेरे नाखून, वो पैर के नाखून जो अंगूठा है उसमें बहुत समस्या है। और वो मतलब मांस बढ़ रहा है, नाखून छोटा होके अंदर धंस रहा है। क्रोध बहुत आता है, अकेले रहने का मन करता है, त्वचा में सड़न हो रही जी थी। गुरु जी, यही है। ये स्मृतियां नष्ट हो गई, बची नहीं। ठीक है। मैं भी अंदाव, घाव और इन्फेक्शन थे। ऐसा थी खांसी आती। खांसी का कारण होता है कि आपके कफ को बाहर निकाल दे, इन्फेक्शन को बाहर निकाल दे, मदद करती है ना। खांसोगे नहीं तो कफ नहीं आएगा बाहर। जी जी। इसलिए तो वो और सब थोड़ा अच्छे के लिए होता है। ठीक से चीजों को निर्णय ना ले पाना, किसी चीज का डिसीजन ना ले पाना, नींद आपकी सही से हाँ। कायदे से नहीं हो पाना, और गुरु जी, हमेशा एक भय बना रहना, अंदर बना रहता था, अब नहीं हाँ, है। डर दरबार बना आने था। के पहले भय बना रहना। नहीं, अभी और हमको अचानक फील हुआ है। अब बहुत आपके सामने पता चला कि अब बात करना है तो डरने लगे हैं, लेकिन अचानक ही संकल्प लिए हैं, फिर हम सही हो गया भय है। समाप्त हो गया। और पैरों की जो नसें थी, नर्वस सिस्टम था, वो सूखने लगा था। जी जी गुरु जी। सूखने से क्या होता है, रक्त संचार जो है वो बाधित होता है और प्रॉपर एनर्जी नहीं फ्लो हो पाती, तो फिर वो अंग सड़ने गलने लगेगा। ऐसे था। तो अभी सब वो स्मृतियां सब नष्ट हो गई हैं। अब वो शेष नहीं है। फटन होती थी मांसपेशियों में, यानी दबाने से भी न जाए, हाँ जी, पैरों को दबाया भी जाए तो भी न जाए। होता था ऐसा। अब वो जी गुरु नष्ट जी। हो गया, कुछ भी नहीं है। अभी आप बैठ उठ के देखो, अभी 4-5 साल के बच्चे की तरह बन गए हो। बैठो उठो एकदम बच्चों की तरह ऐसे हो गए हो। यही प्रमाण है। गुरु जी, और एक चीज था, हम किस क्षेत्र में सफल हो सकते हैं? पढ़ाई भी करते हैं और व्यापार भी करते हैं, और हमारी स्थिति सब जानते हैं, आपसे कुछ छुपा है नहीं। बहुत प्रश्न परेशान यहाँ है पूरा नहीं है आपका। गुरु जी। हम पहली बात तो ये क्लियर होती है जब अपने आगे की सफलता मानते किस चीज को आप है। हम सफलता, हमें लगता है व्यापार। नहीं, व्यापार सफलता नहीं है। व्यापार तो शोषण है। व्यापार तो बिना शोषण के होता नहीं है। अगर आप कम दे करके ज्यादा पैसे ना लें तो व्यापार होता नहीं। होता है? नहीं नहीं। आप कोई चीज 100 रुपए की लाए और सामने वाले को 110 की बेचनी है, यही तो व्यापार है। जी जी। तो आपने 100 की चीज दी और 110 ले लिए, यानी कम दी और ज्यादा ले लिए। एक लाइन में व्यापार आ जाता है। तो ये तो शोषण है। क्या आप चाहते हो कि किसी का शोषण करो? नहीं गुरु जी, अभी नहीं। तो अभी उल्टा हो रहा है। तो अभी हो गया ना उल्टा। तो आप चाहते हो कि हम पोषण करें,
शोषण के स्थान पे यही तो होती ना इच्छा हर जी। आदमी की। तो पोषण का मतलब कब करोगे पोषण? जब संबंध दिख जाएगा। अगर वही वस्तु 100 की जो लाए 110 की बेच रहे हो, अभी आपको कोई बहुत प्रिय मित्र आ जाएगा, आप 100 की 100 कहोगे यार ले जाओ कोई। अब संबंध दिख गया, तो जहां शोषण दिखता है वहां शोषण अपने आप समाप्त हो जाता है। जहां संबंध नहीं दिखता वहां व्यापार होता है। तो पहले तो ये तय हो कि हम सफलता मानते किसको हैं। सफलता किस चीज को मानते हैं? रुपए पैसे को सफलता मानते हैं कि संबंधों की प्रधानता हो जाए हमारे जीवन में, हम उसको मानते हैं सफलता। या भौतिक वस्तुएं बहुत इकट्ठी हो जाए हमारे पास, उसको मानते हैं सफलता। धन दौलत भौतिक चीजें सब कुछ भर जाए, उसको सफलता मानते हैं। या हम संबंध हमारे खूब बहुत अच्छे हो जाएं, चारों तरफ संबंध हो गए पोषण से, एक दूसरे से प्रेम भरे संबंध। या हम ज्ञानी हो जाएं, समझदार हो जाएं अपने आप में, ध्यान साधना करके और अच्छे सत्संग करके। लोगों की तीन सेवा रास्ते हैं पुष्ट होने के, कि हम समझदारी हमें हो, हमारे अंदर समझदारी है, संबंध हमारे अच्छे सबसे हो, और भौतिक चीजें भी हमारे पास हों। ये सब चीजें संतुलन में हो। ये नहीं कि एक ही चाहिए। नहीं। अगर एक ही चाहिए इन तीनों में से तो असंतुलन है। हर चीज का सदुपयोग करना है। दुरुपयोग जब हम करने जाते हैं तो क्षति होती, क्षय होता है। तो लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं हमने त्याग दिया है चीज, कुछ लोग कहते हैं नहीं हम तो यही करेंगे, मानेंगे ही नहीं। जो बीच में रहता है ना वो त्याग करता है ना भोग करता है, सदुपयोग करता है, जो आवश्यकता उतनी लेता है, खाता आगे बढ़ता है, अपना प्रयोग करता आगे बढ़ता है। तो संतुलन में रहना ही स्वास्थ्य है। वह स्वास्थ्य चाहे शारीरिक हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे आध्यात्मिक स्वास्थ्य हो। तो सफलता किसको मानते हैं आप? संतुलन में रहना। संतुलन में रहना गुरुजी मानते हैं। तो दरबार से जुड़ी गए हो, संतुलन होगा ही है। जी गुरुजी। सब काम करना है, प्रेम से करना है, ठीक है? जी गुरुजी। जरूर सफल होगे, पूरा सफल हो। खुश रहो, कुशल रहो, मस्त धन्यवाद रहो, गुरुजी। खुश रहो।